अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू MS लिंक्स। आज चाइनीज़ कीबोर्ड S1 मैकेनिकल कीबोर्ड है ये। ठीक है, RGB है। इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, आपको दिखाते हैं कैसा है ये। वॉल्यूम कंट्रोलर के साथ है ये और साउंड भी अच्छा है। इसकी RGB लाइट्स, इसको ऑन करते हैं, फिर इसको चेक करते हैं कैसी है इसकी लाइट। इसके साथ हमें मैनुअल मिलता है इसका। ठीक है, चाइनीज़ में है, साथ इंग्लिश में भी है और साथ ये की होल्डर मिलता है साथ इसका। थैंक यू फॉर वॉचिंग MS लिंक्स। चैनल को सब्सक्राइब और लाइक एंड शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।